क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसी जगह हो जहां वाइल्ड लाइफ केयर को वर्ल्ड क्लास मेडिकल केयर मिल सके, और वो भी सब एक ही रूफ के नीचे? वंतारा में अनंत अंबानी ने इसी विजन को रियलिटी बनाया है। यहाँ स्टेट ऑफ द आर्ट वाइल्ड लाइफ हॉस्पिटल्स हैं, जहाँ सीटी स्कैन्स, एमआरआईज और फुली इक्विप्ड सर्जिकल सेंटर्स अवेलेबल हैं। लेकिन असली फर्क ये है कि यहाँ सिर्फ मशीन्स नहीं मिलती, बल्कि हर जानवर के लिए केयर, कंपैशन और एक्सपर्टीज भी मिलती है।